हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू यूट्यूब चैनल ओपी गेमर्स। आज पबजी मोबाइल के 20 पहले अपडेट के बारे में ये सीज़न 11 का अपडेट है। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे को 16.5 में ये न्यू फीचर्स देखने को मिलेंगे। इसका नाम है ऑपरेशन टुमारो। ये इसमें न्यू मोड आए हैं TDM के। ये TDM के न्यू मोड्स के बारे में है और हमारे को ये अब बैक कर देते हैं इसे हम, और अब हम जाते हैं RP में। हमारे को एक 1 RP पे ये लाइट रॉयल पास वालों के लिए ये ड्रेस मिलेगी, M762 की स्किन, गन स्किन, और 5 RP पे ये अवतार देखने को मिलेगा। और ये 10 RP पे आपको ये MVP शोकेस मिलेगा। ये देखिए, ये ऐसे सेल्फी वाला है, ये सेल्फी ले रहा है ऐसे अपनी। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। इसमें एक बग्गी की स्किन आई है, ये 15 RP पे मिलेगी आपको, एलीट रॉयल पास वालों के लिए है ये। और आगे चलते हैं, आपको ये नए स्टिकर देखने को मिलेंगे और फ्री रॉयल पास वालों के लिए ये इमोट मिलेगा, ट्रिपल लाइक नाम करके। और ये हेलमेट की स्किन है, एलीट रॉयल पास वालों पे को मिलेगी। और ये 25 RP पे ये इमोट है एलीट रॉयल पास वालों के लिए। और ये ड्रेस भी मिलेगी आपको। ये सीजन 11 का फ्रेम है और ये पैन की स्किन है एक, ये पैराशूट की स्किन। 50 RP पे आपको ऑग की स्किन भी देखने को मिलेगी। और ये प्लेन की स्किन उठाया है एलीट रॉयल पास वालों के लिए। और ये लास्ट 100 RP पे आपको ये वाली ड्रेस देखने को मिलेगी। ये सीजन 11 की मेन ड्रेस है। और M4 की स्किन इस सीजन में बहुत बाद में आई है, कई सीजन बाद आई है ये वाली। ये अच्छी लग रही है बहुत देखने में। अब हम टियर सेक्शन में चलते हैं। चलिए, ये हमारे सीजन 11 का टियर सेक्शन। आपको गोल्ड टियर पे आपको ये वाली ड्रेस देखने को मिलेगी। 5 मैच खेलने के बाद प्लेटिनम टियर पे 5 मैच खेलने पे आपको ये मास्क मिलेगा। और MK14 की स्किन मिलेगी आपको डायमंड टियर पे। और इसका पैराशूट है। और एक कॉन्करर पे आपको ये मिलेगी अवतार फ्रेम, कूल अवतार फ्रेम। और अब हम आपको दिखाते हैं TDM के न्यू मोड्स आए हैं इसमें। चलिए देखते हैं। आपको अरीना ट्रेनिंग देखने को मिलेगा वेयर हाउस में ही। ये डोमिनेशन वाला नया मोड आया है, टाउन में होगा ये असॉल्ट रूइंस TDM है, बस इसका नाम चेंज कर दिया गया है। और ये आपका नॉर्मल TDM। ये सब इस सीज़न 11 के अपडेट में आई है। आपको कैसी लगी कमेंट करें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक दोनों करें। आपको इस सीज़न में जो चीज़ सबसे अच्छी लगी हो उसके लिए कमेंट करें, और इसको अब जल्दी से जल्दी अपडेट करके एंजॉय करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।